তারপরে পোলার নকলার বলে নক পোলার নকলার বলে মানে ডাইপোল মোমেন্ট আগে হলা নন পোলার বন্ড কোন পোলার বন্ড কোন যেতেবেলে দুইটা সমান একটম ভিতরে তবে কেমিক্যাল বন্ড ফরমেশন হবে তাহলে ইয়ার ইলেকট্রন নেগেটিভিটি ভ্যালু যাহা এপট হাইড্রোজেন ইলেকট্রন নেগেটিভিটি ভ্যালু সমান এবং এই যে স্যাটার ইলেকট্রন টু এই হাইড্রোজেন অ্যাটম যেটি ইয়ার নিউক্লিয়াস যেটি পছে টাইব ইয়ার নিউক্লিয়াস কি সমান পছে টাইব তেমন যেহেতু সমান পছে টাইব তেমন আগ ভিতর কেহি তোমার পজিটিভ হেবে নি কিংবা কেহি নেগেটিভ হেবে নি তেমন আগ ভিতর যে বন্ড ফরমেশন হব এই বন্ডটা কোন কোয়াজ হব নন পোলার তাকে কোয়াজ নন পোলার বন্ড থাকে কিন্তু যেতবেলে হাইড্রোজেন আর ক্লোরিন ভিতরে সংযোগ হলা এটি তোমার ক্লোরিন হচ্ছে হাই ইলেকট্রন নেগেটিভ অ্যাটম যে মানে পিরিয়ডিক টেবিল ডাহান ভিতরে থাকে সে মানে হলো ইলেকট্রন নেগেটিভিটি হলো হাই বা গোটা এলিমেন্ট মানে হলো ইলেকট্রন নেগেটিভিটি হলো লো তেমন ইলেকট্রন নেগেটিভিটি হলো বেশি যাহার সে কল করিব স্যাটার অফ ইলেকট্রন কু নিজার কু বেশি পছে টাইব তেমন এটি ঠিক যে আট ভিতরে এই সেন্টার পর যা কথা ইলেকট্রন দিটা এটি সেন্টার পর যাইবে সে কল করিব টিকে তোর ক্লোরিন আর কু বুঝি ইলেকট্রন মানে স্লাইড পজিটিভ নেগেটিভ চার্জ ক্রিয়েট হয়ে পাব যে দুইটা একদম ভিতরে তাঙ্ক ভিতরে যে বন্ড ফরমেশন হব সেটা কোন কোভাইব পোলার কোভ্যালেন্ট বন্ড এটা কোভ্যালেন্ট বন্ড আয়নিক বন্ড গুলো সবগুলা মানে হাইলি পোলার কোভ্যালেন্ট বন্ড পোলার হয়ে পারে কিংবা নন পোলার হয়ে পারে পোলার হব কতবেলে যদি দুইটা কনস্টিটিউয়েন্ট একদম ভিতরে তোমার কোন হব যে পার্শ্বাল পজিটিভ নেগেটিভ চার্জ ক্রিয়েট হব তাহলে সেটা তাঙ্ক ভিতরে বন্ডটা হব কোন পোলার কোভ্যালেন্ট বন্ড তাহলে এইচ আর সি এর ভিতরে এটা কোন হল পোলার কোভ্যালেন্ট বন্ড হ্যাঁ পোলার কোভ্যালেন্ট বন্ড তো এই ভিতর জন হল প্লাস আর জন হল মাইনাস হ্যাঁ জন হল ডেল্টা প্লাস আর জন হল ডেল্টা মাইনাস তো ডিউ টু দি চার্জ সেপারেশন এটা ডিউ টু দি চার্জ সেপারেশন সম ডাইপোল মোমেন্ট ইজ ক্রিয়েটেড ইন দিস মলিকিউল এই মলিকিউলে কি যে ডাইপোল মোমেন্ট ক্রিয়েশন হয়ে পারে ডাইপোল মানে কল করে পোল মানে কল পোল মানে পজিটিভ নেগেটিভ তো ডাইপোল মানে যে দুইটা পোল থিও মানে উভয় পজিটিভ ও নেগেটিভ থিও তো যদি উভয় পজিটিভ নেগেটিভ হলা সেটা হলো কোন তাকে বলতে ডাইপোল মোমেন্ট ক্রিয়েট হলো তো ডাইপোল মোমেন্ট ইজ এ ভেক্টর কোয়ান্টিটি ডাইপোল মোমেন্ট ইজ এ ভেক্টর কোয়ান্টিটি এন্ড ইট ইজ ডাইরেক্টেড ফ্রম ইট ইজ ডাইরেক্টেড এজ এ পয়েন্টিং অ্যারো ফ্রম ইলেকট্রো পজিটিভ টু ইলেকট্রো নেগেটিভ ইলেকট্রো পজিটিভ রু ইলেকট্রো নেগেটিভ আর তখন কোন হবে গোটে পয়েন্টিং এরো আছে টিপ এন্ড ডাইপোল মোমেন্ট ইজ রিলেটেড এজ মিউ ডাইপোল মোমেন্ট কোন ডাইপোল মোমেন্ট হল ডাইপোল মোমেন্ট মিউ ইজ ইকুয়াল টু কেটা তো ই ক্রস ডি ই টা কোন হুয়া ই ইজ ইকুয়াল টু কেতে ই ইজ ইকুয়াল টু ডেল্টা প্লাস মাইনাস টু ইজ ইকুয়াল টু ডেল্টা মাইনাস টু মানে এটি ডেল্টা প্লাস যেটি কি হবো ডেল্টা মাইনাস কি ঠিক সেটি হবো দুইজনের ম্যাগনিটিউডটা সমান হয়ে হবো কারণ মঝির এপটু যেটি গলা নেগেটিভ আর আগ যেটি পড়ে গেছে পজিটিভ তো ইয়ার ম্যাগনিটিউড তার ম্যাগনিটিউড সমান হবো এবং ডি যা কোন হল ডিস্টেন্স বিটুইন দি টু চার্জেস মানে ইয়ার নিউক্লিয়াস তার নিউক্লিয়াস ভিতরে ডিস্টেন্স হল ডি এন্ড ইয়ার ইউনিট কোন ইউনিট অফ ডাইপোল মোমেন্ট ইজ ইকুয়াল টু
application of that law. Application कौन देखा? हाँ sir. It is used to determine whether the molecule is polar or non-polar. So molecule टा polar या non-polar stand for. किंतु if mu is equal to zero, mu is equal to zero ही होगा. तब हम dipole moment भी is equal to zero ही होगा. ताले E implies that non-polar molecule. Non-polar. यदि mu is not equal to zero होगा, तो zero ना होगा. ताले इट इज एंगल फ्रॉम नॉर्थ जला पोलर मॉलिक्यूल हेलो यार एग्जांपल लिखो एग्जांपल हैला मने कह जो CO2 नबा SO2 नबा एका भलिया मॉलिक्यूल जाना पड़ जते देखो किंतु स्ट्रक्चर भी जान पड़ सर समान हो जते तमर एई जो कार्बन र यदि कोन हुए sp हाइब्रिडाइजेशन एठी कोन हबो SO2 टा हबो sp2 हाइब्रिडाइजेशन हला एटा s माने sp हाइब्रिडाइजेशन सेटा हबो sp2 हाइब्रिडाइजेशन sp हाइब्रिडाइजेशन हेले तार सेल फॉर्म हबो सेल हबो ए बढ़िया तमन जे एही मधे रहला कार्बन एटम एपटे उटे ऑक्सीजन लागिवो एपटे उटे ऑक्सीजन लागिवो हला तमन एटा तमरो p ऑर्बिटल हबो एटा s ऑर्बिटल में भाग हबो ये हला तमन ऑक्सीजन ये हला ऑक्सीजन कार्बन र देखो ये साइड वाले होले किला आसे तो ये साइड वाले होले किला आसे तो तो स्ट्रक्चर कौन हो सी डबल बॉन्ड ओ डबल बॉन्ड ओ हला ये होले तो ये सेफ किम देला सेफ वाला लीनियर से तो कितने डिग्री एंगल हो 180 डिग्री एंगल 180 डिग्री एंगल ले एटा हला डेल्टा प्लस एला डेल्टा माइनस एपट हमरे हला गुटे वेक्टर से हला एपट गाडे से समान वेक्टर हला हला कना ऑक्सीजन एपट गुटे से एपट गुटे अछि तो दीटा वेक्टर एवं अपोजिट डायरेक्शन में जदि दिबे 180 डिग्री एंगल दिबे ताके वेक्टर एडिशन केते होय जीरो होय तले दि वेक्टर एडिशन ऑफ दिस टू वेक्टर इज इक्वल टू जीरो तले सो हियर म्यू इज इक्वल टू जीरो तो म्यू जदि जीरो एटा हम मान तो नॉन पोलर मॉलिक्यूल SO2 रे कोन होय sp2 हाइब्रिडाइजेशन sp2 हाइब्रिडाइजेशन माने ऑर्बिटल केटा हो तीनटा ऑर्बिटल तो एक ये लगे दो ये लगे तीन तीनटा सही भीतर ऑक्सीजन केटा लागबो ऑक्सीजन लागबो दुईटा दुईटा माने एक फोटोडे मते ऑक्सीजन बॉन्ड फॉर्मेशन करियो या दो बॉन्ड फॉर्मेशन करियो आ कोन जे ताके जो अन्य ऑर्बिटल ओडा थांते जे ये साइड वाले होले पिन करके पाई बॉन्ड दो ये साइड वाले होले पिन करके पाई बॉन्ड दो एठी गुडे कोन करियो लोन तैयार करे रहियोला ये हैला लोन तैयार करे रहियोला बॉन्ड फॉर्मेशन करियो ना तो आप पर सिस्टम के भीतर पड़े ही पड़े तो सल्फर या सेल किंग हो सल्फर एठी लोन तैयार इलेक्ट्रॉन रेंज रहियोला तो एठी डबल बॉन्ड ऑल हो एठी सिंदी डबल बॉन्ड ऑल हो एटा तो 120 डिग्री एंगल रे रहो तक अब ये वाटर दे एक लोन तैयार करके पाई डिटेक्ट कर मिला ताले एप्पल जो उनके फैक्टर है ना एप्पल उनके फैक्टर है ना 120 डिग्री एंगल में दीना समान फैक्टर है तेरे के लिए समान पर फैक्टर है जैसे जीरो हो बना हो नहीं समान पर जीरो हो बना है ताले इन दिस केस म्यू वैल्यू इज नॉट इक्वल टू जीरो म्यू वैल्यू नॉट इक्वल टू जीरो माने ये है ला कौन पोलर मॉलिक्यूल ये म्यू जीरो मींस ये है ला नॉन पोलर मॉलिक्यूल ए भैया तो जानी हो डाइपोल मोमेंट फील करो हैला जे तो किए पोलर और नॉन पोलर तापरे दो नंबर है इफ टेंड्स टू दो नंबर है बा दो नंबर एप्लीकेशन कौन इट हेल्प्स टू डिटरमाइन द कौन ये शेप ऑफ द मॉलिक्यूल यार शेप का जानी हो शेप ऑफ द मॉलिक्यूल किमती जाना है देखो यदि इफ म्यू इक्वल टू जीरो तब से तेरा निकलो रेगुलर से रेगुलर से जब भी म्यू वैल्यू नॉट इक्वल टू जीरो है ना तब से कौन निकलो
इरेगुलर है, इरेगुलर है, है ना? ये बोले इधर रेगुलर सर्फेस में क्या बोला था अभी? रेगुलर सर्फेस रे और लिनियर है, आउ कौन तो हमारा उधर लिनियर लिनियर मॉलिक्यूल जी को लिनियर नाला रेगुलर सर्फ ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर आउ कौन टेट्राहेड्रल टेट्राहेड्रल है ना? ये बोला था कौन हमारा? आउ उधर था कौन हमारा? ऑक्टाहेड्रल ऑक्टाहेड्रल ये बोला था रेगुलर सर्फ भी तो जाते इरेगुलर सेप भीतर कौन हो? इरेगुलर सेप भीतर जाती तो गुड़े ना एंगुलर एंगुलर इधर जाते इधर गुड़े एंगल में नहीं निकले एंटी एंगल में ये नहीं गुड़े एंगुलर आउ कौन पिरामिडल है ना पिरा पिरा पिरामिडल है ना आउ कौन हो तो पी सेप इरेगुलर सेप तापरे ये जो पिरामिडल है ना एटा विभिन्न प्रकार पिरामिडल अछि गुडे ला तोर ट्रायंगुलर पिरामिडल आउटे ला स्क्वायर पिरामिडल पेंटागोनल पिरामिडल एटे तो हला बाय पिरामिडल गुडा दुने ट्राई माने ट्रायंगुलर बाय पिरामिडल से गुडा हे न पारंती ना ट्रायंगुलर पिरामिडल हो से भी तोर कोन हो जे न सेटा हबो तोर सेटा कोन सेठी म्यू वैल्यू जीरो हो जइबो ठीक है सर त ए होया तो जाने तापर आउटे ला कोन इट हेल्प्स टू डिटरमाइन द डिग्री ऑफ पोलैरिटी डिग्री ऑफ पोलैरिटी माने कोन जे जहार म्यू वैल्यू अधिक हो सेला मोर पोलर जहार म्यू वैल्यू कम हो सेला कोन तो लेस पोलर माने करा जो सेला म्यू वैल्यू मोर यदि ये हो कोन तो मोर पोलर मोर पोलर आउ देला यदि म्यू वैल्यू लेस है ना म्यू वैल्यू लेस यदि तल सत्र गाड़ी में जैसे कौन हो लेस पोलर लेस पोलर फॉर एग्जांपल तो मान के रखो उन्हें भी एचएफ ने भी आउ एचएल ने एचएफ और एचएल भी तो यार म्यू इज मोर यार तो लेस ता माने ये हला मोर पोला ये हला मोर पोला ये हला लेस पोला आको दिन में तो कंपेयर कर जाते हैं हला ए बढ़िया हम जान पाबा तोर डाइपोल मोमेंट खेल दो त दी जाती एप्लीकेशंस ऑफ डाइपोल मोमेंट ता करे देखो ये शेप कथा रेगुलर शेप इरेगुलर शेप ए गुडा को तोर वीएस पाथ थ्योरी रु जाय हो बता कहिया वीएस पाथ थ्योरी तो वीएस पाथ थ्योरी माने कोन देखो VSEPR theory यार फुल फॉर्म पर यार फुल फॉर्म हला वैलेंस सेल वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन रिपल्शन इसलिए इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन पे यार वैलेंस से इलेक्ट्रॉन पे यार रिपल्शन थ्योरी रिपल्शन थ्योरी VSEPR थ्योरी दी मेन कॉन्सेप्ट ऑफ दिस थ्योरी आर ये थ्योरी का मुख्य कॉन्सेप्ट होना सब कौन कौन देखा फर्स्ट अला दी वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन्स ऑफ सेंट्रल एटम सॉरी दी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ऑफ वैलेंशियल ऑफ सेंट्रल एटम टेक पार्ट
bond formation with unpaired electron of surrounding atom. And the paired electrons of central atom remain as lone pair. माने मने कह रहे हो मो उड़े मॉलिक्यूल एग्जांपल देखी हुई होगी माने जो NH3 है इस NH3 का सेंट्रल एटम किए सेंट्रल एटम उठे लाय नाइट्रोजन नाइट्रोजन एटम नंबर है लाय सेवन यार इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशन है लाय 1s2 2s2 2px1 2py1 2pz1 ये बोले तब भालू से लार में इसी कोडू तू इस तक में इसी लार में इसी एक पक्कू तू इस तक करा में इसी सेकंड को जी जे तो तब मैं पोस्टलेट से जे दे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ऑफ भालू सेल ऑफ सेंट्रल इलेक्ट्रॉन टेक पार्ट बॉर्ड फॉर्मेशन विद अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ऑफ सराउंडिंग एटम तो लेके सराउंडिंग एटम क्या है हाइड्रोजन हाइड्रोजन एटम नंबर है 1 यानि इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशन कैसे रहेगा 1s1 ठीक ताले एक ही सेंट्रल इलेक्ट्रॉन और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्यों उड़ा रहे 2px 2px होते 2px होते 2px होते ताले एक तीनटा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ए माने कोन करिवे बॉन्ड फॉर्मेशन रे भाग नेबे बॉन्ड फॉर्मेशन करिवे सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन रो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सहित ताले हाइड्रोजन रो सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन तार इलेक्ट्रॉन था कोडी अछि एस सबसे ले अछि त सी बर्तन आंकर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आंकर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से माने बॉन्ड फॉर्मेशन रे भाग नेबे हला तापर पुनी कोन कहू छी द पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ऑफ सेंट्रल इलेक्ट्रॉन द पेयर्ड इलेक्ट्रॉन ऑफ सेंट्रल इलेक्ट्रॉन माने वैलेंस सेल द पेयर्ड इलेक्ट्रॉन ऑफ द वैलेंस सेल ऑफ सेंट्रल इलेक्ट्रॉन रिमेंस एज लोन पेयर इट लोन पेयर बट दिस लोन पेयर डज नॉट टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन सी बॉन्ड फॉर्मेशन भाग लिए ना अकॉर्डिंग टू बी स्क्वायर थ्योरी ताले एही नाइट्रोजन रो वैलेंस सेल ले तो ए माने जे रहिले ए माने को भितरु तो ए इलेक्ट्रॉन ता कोन करियो ये तो बॉन्ड फॉर्मेशन भाग नब नाही सी लोन पेयर आकार रहि गला एवं बॉन्ड फॉर्मेशन भाग नब किए ता माने अन्य अन्य अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ता बॉन्ड फॉर्मेशन भाग नब तेणु ये कौन हम जे ये हाइड्रोजन आउ गोटे है कौन हाइड्रोजन आउ गोटे हाइड्रोजन तेनाली तो ये बॉन्ड फॉर्मेशन करियो या सहित ये बॉन्ड फॉर्मेशन करियो या सहित ये बॉन्ड फॉर्मेशन करियो ये तीन टा बॉन्ड फॉर्मेशन कला एटा कौन कला ये रही गला तो नॉन डिटेक्ट आके रही गला हला तले बी लोन पेयर हो ए लोन पेयर अगर से रही गला ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दिस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन सॉरी जे द बॉन्ड पेयर एंड लोन पेयर रिपेल वन अनदर से माने ड्यू टू द सिमिलर चार्ज द बॉन्ड पेयर एंड लोन पेयर रिपेल वन अनदर ए माने कर कोन चार्ज समान एक दीटा इलेक्ट्रॉन पेयर माने एना को नेगेटिव चार्ज एना को नेगेटिव चार्ज ये भी नेगेटिव चार्ज ये भी नेगेटिव चार्ज तो ड्यू टू द सिमिलर चार्जेस द इलेक्ट्रॉन्स मींस द बॉन्ड पेयर एंड द लोन पेयर रिपेल वन अनदर एंड ड्यू टू द रिपल्सिव स्ट्रेंथ ऑफ ऑल द माने रिपल्सिव स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड पेयर एंड लोन पेयर आर नॉट सेम तार समान न होती एमान को भितरु ए लोन पेयर रो रिपल्सिव स्ट्रेंथ था बेसी होबो ए बॉन्ड पेयर मान को अपेक्षा तो सो द फोर्स ऑफ रिपल्सन बिटवीन फोर्स ऑफ रिपल्सन बिटवीन फोर्स ऑफ रिपल्सन बिटवीन तोरा लोन पेयर इज ग्रेटर देन लोन पेयर बॉन्ड पेयर इज ग्रेटर देन बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर हला माने लोन पेयर इते रिपल्सन बेसी हो बॉन्ड पेयर अपेक्षा एवं लोन पेयर बॉन्ड पेयर बेसी हो बॉन्ड पेयर अपेक्षा अर्थात जो भी लोन पेयर रही थी से केस रे कोन हो आंख भीतर नॉर्मली बॉन्ड एंगल जहां होगा कथा से बॉन्ड एंगल समान हो नहीं बॉन्ड एंगल के कमी जीव हला काई ना ये दिखे ये माने बेसी खेल देले तो बेसी खेल देले ये कोन होय टिके स्क्वीज हे जीव तो किंतु पूरा पूरी कोन हो एडे पूरा पूरी स्क्वीज हे पाई नहीं कारण आंख ये भी सही हो स्टार्ट हो तो अल्प टिके किंतु कमी जीव तो ये जो बॉन्ड एंगल डिक्रीजेस टू सम एक्सटेंट ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो जे भी गुटे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन अछि
सेठी बॉन्ड एंगल जति कमी हो तो दुईटा लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो दिसो सेठी बॉन्ड एंगल आ टिके कमी जीव जेंति माने प्रजो मन नेली एच2 रे ऑक्सीजन रो एटम नंबर केते 8 यार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन होला 1s2 2s2 2px2 2py1 2pz1 एते दीटा कंपेयर रेला आउ दुईटा रेला कोन पेयर रेला तले ऑक्सीजन ये उडे लोन पेयर रहियो ये उडे लोन पेयर रहियो ये उडे लोन पेयर ये उडे लोन पेयर तो ए जो हाइड्रोजन एटम ये कोन करियो आसे तो बॉन्ड फॉर्मेशन करियो ए हाइड्रोजन एटम आसे तो बॉन्ड फॉर्मेशन करियो तो ये होता हीलियम से तो समान हो गेले माने परस्पर ये होता नियम से तो समान हो गेला तले ए जो देखो बी जालन पेयर इलेक्ट्रॉन अछि तो ए केस रे बॉन्ड एंगल जति की होबा कथा सच की नो है कि टिके तो और कमी जाए चला कोने गला की कमी जाए तो एथि ए मान कर तो कौन हाइब्रिडाइजेशन हुए तो sp3 हुए वो आउ करे जेटा को टिके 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 समस्त पर कर दो तो किमिति कौन हाइब्रिडाइजेशन हाइब्रिडाइजेशन जे को उड़ान करते हो तमरो हाइब्रिडाइजेशन बाहर करियो स्टेप गुड़ा सब कौन तब स्टेप गुड़ा आला गुड़ा आला कौन तो जे फर्स्ट स्टेप है एक नंबर स्टेप कौन जे कैलकुलेट दी टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट दी टोटल नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो ये है फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप है कौन सेकंड स्टेप है दूसरा पार्ट रहा है ए पार्ट कौन एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन इज लेस देन इक्वल टू ए हला देन वैलेंस इलेक्ट्रॉन इज डिवाइडेड बाय टू दो ये डिवाइड कर दे एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन इज ग्रेटर देन ए then valence electron is divided by 8 and the remainder if any so the quantity is divided by 2 is divided by 2 hala eda hala first eda hala second eda tapare then add both the results of I and second eda e jo first eda result pailo second eda result pailo dita ko add kar diyo एड कर सला परे ता परे तीन नंबर पर कौन इफ द रिजल्ट इज इक्वल टू 2 यदि दोई बाहला ता जतर कौन हो एसपी हाइब्रिडाइजेशन ए जाबो एसपी हाइब्रिडाइजेशन यदि 3 हो ता एसपी 2 हाइब्रिडाइजेशन यदि 4 हो যদি 4 হব sp3 হাইব্রিডাইজেশন যদি 5 হব sp3 ডি হাইব্রিডাইজেশন যদি 6 হব sp3 ডি2 হাইব্রিডাইজেশন যদি 7 হব তাহলে sp3 ডি3 হাইব্রিডাইজেশন তাহলে এইভাবে আমি আমি वो फास फास है मुझसे इस पर लगी फास तो इसी इस पर लगी सी इस पर तब अपने के एन एच थ्री तब अपने के कौन एच टू और ये बराबर तो नहीं बताओ ये जो सी इस पर लगी सी इस पर है क्यों इंसान को या
कार्बन का एटम नंबर होगा 6 2 4 सात का लिख लिया तो हाइड्रोजन अछि सारा में हाइड्रोजन एटम नंबर 1 ये लग 1 एथि या भाई टोटल वैल्यू सी टू इक्वल टू दे गुटे कार्बन माने 4 प्लस 4 into 1 गुटे हाइड्रोजन रे केते होय 1 ताको माने 4 into 1 टोटल इक्वल टू केतला 8 तो 8 माने 8 एक फास्ट पॉइंटटा एटा लागो हला तो एटा को हमें 2 ले डिवाइड करू दुई डिवाइड करले कोन हो फोर बार ला फोर माने ला एस पी थ्री हाइड्रेशन एमटी तो सीएस पर ना एस पी थ्री हाइड्रेशन एसपी3 हाइब्रिडाइजेशन हेले ता शेप माने मॉलिक्यूल रो शेप ता किमिति हुए मॉलिक्यूल रो शेप ता टेट्राहेड्रल हो टेट्राहेड्रल माने किमिति टेट्राहेड्रल माने ए भलिया तमरो ए सेंटर रे रहबो गुटे एटम गुटे घर रो एक ऊपर कोण को जीवो गुटे एटम आउट सराउंडिंग एटम तमाने आउट सराउंडिंग एटम एकोण को जीवो आउट सराउंडिंग एटम जो तळ कोण को जीवो आउट सराउंडिंग एटम से पट को जीवो एटा हला टेट्राहेड्रल शेप यार टेट्राहेड्रल शेप जो हला बॉडी एंगलटा एथि 90 डिग्री होबनी 90 डिग्री लिखा त केते बेले जो प्लानर स्ट्रक्चर हिता तमाने कोण प्लानर स्ट्रक्चर माने कोण बोलो स्क्वायर प्लानर गुटे स्क्वायर भलिया हिथिबो गुटे प्लेन रहथिबो जदि ताल खत बेले हम कोण बोलो सेटा 90 डिग्री ये 90 ये 90 ये 90 किंतु एटी जत बेले टेट्राहेड्रल हो जाउछ सेत बेले कोण हो 3 डायमेंशनल हो छि 3 डायमेंशनल भेले एटी 90 डिग्री हो नि एंगल टिके अधिक हो जो तमान एपटु जा एपटु ता सब बेले समान त एटा केते डिग्री एंगल हो 109 डिग्री 28 मिनट हो हला तेनु एनएचपी रो कोण फाइल से एसपी दिया गेल छ एसपी रो जे हला कोण एसपी दिया गेल छ से बेले बाहर से समस्त एसपी3 हाइब्रिडाइजेशन बाहिरबो ताले बॉन्ड एंगल नियम अनुसार एथि खाता करते 109 डिग्री 28 मिनट हि ताला किंतु एथि कोण हो देखो तोर एथि जतो अमोनिया मॉलिक्यूल फॉर्मेशन हला सेतो बेले कोण हो एथि जणे बॉन्ड फॉर्मेशन करिवो ना कारण से लॉस तार इलेक्ट्रॉन से एही होला ए तीनटा बॉन्ड फॉर्मेशन हला ता माने जणे बॉन्ड कोला जणे बॉन्ड कोल दे बर्तमान यार सेप टा किमिति देखा जाउछि तो पिरामिड भलिया नै तेणु एटे कोन होतो एटा हला ट्रायंगुलर पिरामिड गोटे ट्रायंगल उपरे पिरामिड भलिया होइछि हला तो एटा हला कोन ट्रायंगुलर पिरामिड जदि ताले बॉन्ड एंगल कोन हो बॉन्ड एंगल टिके कमी जीवो काई कि कमी जीवो एटा जेतु लगतार रिलेशन थिला यार रिपल्सिव स्ट्रेंथ आ अधिक त ये जे बेसिक फोर्स से परस्पर उठेलियो तेणु खेलियो ये बर्तमान कौन कला जो बॉन्ड एंगल टिके कम होगा ता माने 109 डिग्री 28 मिनट जगह कौन है जो एटा आउ टिके स्क्वीज हे जीवो 107 डिग्री हे जीवो हला जते बेले वाटर मॉलिक्यूल फॉर्मेशन हला सेति केतना लंबकार इलेक्ट्रॉन दीटा एथि गुटे एथि गुटे से जो दी जण खुल जाला मतलब ता माने रहले कोन आउ दी जण बॉन्ड फॉर्मेशन कोई रहले त बॉन्ड बॉन्ड एंगल कौन आउ टिके स्क्वीज हे जीवो कारण दीटा लंबकार रो स्ट्रेंथ अधिक आउ टिके तो सी कौन कर बॉन्ड एंगल कमिजो से बॉन्ड एंगल ऑफ वाटर इज 104 डिग्री 28 मिनट मान 104 डिग्री 28 मिनट ये भाया हुए है ताले ये भाया तुम भेस्कर थ्योरी अकॉर्डिंग टू भेस्कर थ्योरी दिस नंबर ऑफ लॉन्ग चार इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू किम दि बाहर करा दियो नंबर ऑफ लॉन्ग चार इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू तमरो जे एथि लॉन्ग चार इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू केते नंबर ऑफ लॉन्ग चार इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू तमरो जे कोन
वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑफ सेंट्रल इलेक्ट्रॉन सेंट्रल इलेक्ट्रॉन हला माइनस कत भाग कर दे माइनस कर दिबो जे बॉन्ड बॉन्ड पे कितना बॉन्ड होता है कितना बॉन्ड हला बॉन्ड पे माने कितना कितना बॉन्ड से दिबो दे हो बॉन्ड डिवाइड बाय कितना डिवाइड बाय 2 सेटा का नंबर ऑफ अंतर ऑफ इलेक्ट्रॉन जिंदे फॉर एग्जांपल फॉर एनएच3 अमोनिया रे तो नाइट्रोजन रहला सेंट्रल इलेक्ट्रॉन तो 7 ए 2 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन के था 5 एवं एट बॉन्ड के था बॉन्ड ला हाइड्रोजन और 3 ता लेके थे तो नंबर नंबर ऑफ अंतर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू केते 7 माइनस 3 हला 7 ऑप्शन एटो नंबर है 8 2 6 तो 6 माइनस हाइड्रोजन बीटा तो 6 माइनस 2 बाय 2 इक्वल टू कितने 4 बाय 2 इक्वल टू ता माने दुईटा लंतर मिले हला ए भला बात कर ले से मन कर दो मने भी तुमको एक्चुअल में ठीक है स्ट्रक्चर वाला को ठीक है मन माइंड पे आने वाला है मन को जो वो सीएल ऑफ पर माइनस एक लोन तरह के इलेक्ट्रॉन कहते हैं ये चिंतित बाहर करेगा ए सेंटर इलेक्ट्रॉन की है क्लोरीन एटम नंबर 17 2 8 7 चलो एवं ये जो क्लोरीन को ऑक्सीजन लाइक हो गया था चपटा सही थ्रू तीनटा ए देखो ए जो सीएल ऑफर माइनस और सीएल प्लस तीनटा ऑक्सीजन लागो प्लस गुटे ओ माइनस गुटे ऑक्सीजन तीनटा ऑक्सीजन लागो गुटे ओ माइनस लागो ता पोरे जे कि सीएल ऑफर माइनस नहीं एवं एथि ऑक्सीजन लागो ऑक्सीजन गुडा ऑक्सीजन वैलेंस केते 2 तो क्लोरीन को तमरा क्लोरीन को डबल बॉन्ड लागो ऑक्सीजन तीनटा एवं गुटे ओ माइनस तो एतला ओ माइनस तो टोटल बॉन्ड केतना लागि टोटल बॉन्ड केतना सातटा नहीं सातटा एला 2 2 4 6 7 सातटा तो सातटा बॉन्ड के आ गेला ताले एही लोन चार इलेक्ट्रॉन इक्वल टू केते क्लोरीन माने एही सेंट्रल इलेक्ट्रॉन से तो एही वैल्यू इलेक्ट्रॉन के से में माइनस बॉन्ड लाइन से में डिवाइड बाय कितने 2 इक्वल टू 0 बाय 2 इक्वल टू 0 ता माने यार लोन पर इलेक्ट्रॉन ना है हला सेम बने कर जो मने थांदी सीएल ऑटो माइनस सीएल ऑटो माइनस तो एही लोन पर इलेक्ट्रॉन केते हो देखो तमरो सीएल ऑटो माइनस माने सीएल गुटे ओ आ गुटे ओ माइनस तो सीएल एही एही ला कोन तो सीएल ऑटो माइनस और वर्तमान एही हमने लिख पाइला जे सीएल गुटे डबल बॉन्ड ओ आ गुटे सिंगल बॉन्ड ओ माइनस तो टोटल बॉन्ड केता है तीनटा तीनटा ताले एही लोन पर इलेक्ट्रॉन केते हो 7 माइनस 3 बाय 2 तो इक्वल टू केते 4 बाय 2 इक्वल टू 2 है जो तीनटा लोन पर इलेक्ट्रॉन ए बोले हला ताले जो थी लोन पर इलेक्ट्रॉन रहबो मन रखियो सेठी कोन हबो कहलो सेठी तो सेफटा रेगुलर हबो नै सेटा इरेगुलर सेफ दिजो जोटि लोन पर इलेक्ट्रॉन आसीओ तो ए जो रेगुलर सेफ आ इरेगुलर सेफ रो तोन कंडीशन गुडा कोन कोन देखो गुटे ला कंडीशन कंडीशन ऑफ
रेगुलर से रेगुलर से आउटर ला ये ला फर्स्ट इरेगुलर से रेगुलर से पाई गुटे कंडीशन है लगा जे सेंट्रल एटम शुड बी सराउंडेड हुई सेम टाइप ऑफ एटम मान समान प्रकार एटम को सराउंडिंग ही रही पर दरकार चले या माने कौन माने कर दो एग्जांपल ले ली यार ने ली सीएच फॉर यार ने ली ये रेगुलर भी जीवो तो यदि मैं एग्जांपल ले ली सीएच थ्री सीएच गुटे एटम में जब अलग है जीवो तब से तो वाला कौन है जो इरेगुलर से है जीवो हैला क्या ताकर डायपोल मोमेंट आउ जीरो हो बना है एक ही रेगुलर से है टोटल डायपोल मोमेंट है एक केस रे कौन हो जीरो ही जीवो यदि एक तरह जो उन्होंने ली प्लस सिस्टम फॉर तमर यदि कार्बन हला कार्बन क्लोरीन हला चारटा क्लोरीन क्लोरीन तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी वैल्यू बेसी वैल्यू बहुत बेसी कार्बन अपेक्षा ये हो डेल्टा माइनस ये हो डेल्टा प्लस ये हो डेल्टा माइनस ये हो डेल्टा माइनस ये हो डेल्टा माइनस सब गुड़ा बॉन्ड हला पोलर बॉन्ड किंतु आपको भीतर फैक्टर एडिशन ताके तेज को जीरो हो जीरो हला किंतु यदि एठी मो हाइड्रोजन नेली एठी तो मो हाइड्रोजन नेली एठी हाइड्रोजन नेली सेतबे कोन हो कहियो ए ए ए गुटे हम डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस एला हो कारण जमान पर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी जीरो काटो के समान तो एक केस रे टोटल फैक्टर एडिशन ता जीरो ही पाइबो जीरो ही पाइबो तो एक केस रे ए मॉलिक्यूल ता ही जो बनतो पोलर मान पोलर मॉलिक्यूल है सेटा नो पोलर मॉलिक्यूल ही वाला एटा किंतु एटा बे बुझी गला कोन पोलर मॉलिक्यूल हला तो ये ला गोटे कंडीशन कोन दे थर्ड कंडीशन दे सेंट्रल एटम शुड बी सराउंडेड विद द सेम टाइप ऑफ एटम हला ये गोटे बात आ गोटे कोन जे तापरे the molecule should not have any lone pair of electron lone pair of electron nothiba dorkar jodi nothiba tale regular shape jodi lone pair of electron thibo tale seta seta hi jo irregular shape hala to sei sei onusare ta mone kara lo neli ethyl CO2 ethyl CO2 ekka bhaya jana pur jodi kintu ethyl lone pair of electron nahi ethyl lone pair of electron achi एटी जेतु लॉन्ग टर्म इलेक्ट्रॉन अछि त ये हिगला कोन करो इरेगुलर से ये हिगला रेगुलर से हला हो आ गुटे कोन जे दि माने सेंट्रल एटम सेंट्रल एटम मे बी सेम सराउंडिंग एटम मे बी माने सॉरी सराउंडिंग ऑल दि सराउंडिंग एटम्स मे बी सेम एंड लॉक दैट इज नो लॉन्ग टर्म इलेक्ट्रॉन बट दि बॉन्ड लेंथ हा डिफरेंट बॉन्ड लेंथ भी जदी अलग आही वाला तल सत्य बड़े भी सेटा है जो इरेगुलर शेप है जो जब भी एग्जांपल है ला मैंने क्या बोला उन्हें ली पी सेल फाइव दे कौन होगा कोई वो सेंट्रल एटम है ला फास्फोरस या वो एची फास्फोरस एची क्लोरीन ये क्लोरीन ये क्लोरीन एपोटे है ला बिटे क्लोरीन एपोटे बिटे क्लोरीन एची बॉन्ड एंगल गुड़ा बॉन्ड लेंथ गुड़ा समान हो मैं जमान को टी फॉर्म इस जो जमुना तमरो रेलो कौन कर जे ये इसी से जो डालने हो से जहला कौन कर जे बॉर्ड लेंथ बड़ा और लगा लगा तो बॉर्ड लेंथ जो तो लगा ही जो तब से टाइम जो कर इरेगुलर सेप के जो रेगुलर सेप नहीं है तब रे ये उधर है कौन सा ठीक था वहाँ पे ये टाइप्स ऑफ हाइब्रिडेशन टाइप कोई नहीं नेक्स्ट क्लास में कोई नहीं।